बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ आप सब भी खैरियत से होंगे। 150 बकरियाँ आज आपको दिखाऊंगा। अबलक बीतल राजनपुरी पट्ठे मेरा भी 5 से 6 महीने वाली। प्राइस भी आपको बताऊंगा और इनकी मुकम्मल मालूमात दूंगा। फार्मिंग के हवाले से वीडियो आप लोगों ने पूरी देखनी है। इस वीडियो में फुल इंजॉय करना है, लाइक भी करना है और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करना है। मेरा भी पट्ठे आप चेक कर लें, बिल्कुल प्यारी पट्ठे है। मेरा भी खूबसूरत कलर है और प्राइस इतनी सस्ती, मेरा भी आप सुन के भी हैरान हो जाएंगे। अगर ये वाली लाट हमसे खरीदते हैं तो फाइनल प्राइस है 14,500 रुपये। मेरा भी अगर ये वाली बकरियां किसी और से ख़रीदते हैं मेरा भी, वो क्या करेंगे, वो हमसे लेके देंगे आपको फिर 16,000 17,000 में जाके पड़ेंगी। मेरा भी आप डायरेक्ट रब्ता करें, हमारा नंबर स्क्रीन पे है, इसी नंबर पे आके आप रब्ता करें। लोकेशन डेरा गाजी खान है, मेन रोड के ऊपर फार्म है, 24 घंटे सर्विस है। आपको 10 जानवर पसंद है, 20 जानवर पसंद है या 150 का एक साथ सौदा मारना चाहते हैं, वो भी आपसे कर लेंगे। मेरा भी बाकी मज़ीद मालूमात आप नंबर पे करें। असल में लोगों के अपने जानवर नहीं है, किसी और के जानवर दिखाते हैं, वो कमीशन उठाते हैं। हमारे अपने जानवर है। मेरा भी 300 भी जानवर चाहिए, वो भी नवीद गोट फार्म पे मिल